दर भाई और आपको किसी की नजर ना लगे उसका तो चेहरा भी दिखाई नहीं दे रहा पक्का वही है हाँ भाई वही है थोड़ी देर पहले तो आपको फोटो भेजी थी देखिए वही तो उड़नी है भाई आपको तो उठा लू जाके चलो एक्सक्यूज मी ऐसा नहीं हटिए आप लोग हटिए भाई क्या करे गजल को उठा ले मिनिस्टर के साथ मशीन गन वाले बॉडीगार्ड देख रहे हो अब उसका बाहर इंतजार करना पड़ेगा चलो चौटाला साहब वेलकम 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 कॉन्ग्रेचुलेशन हैदर साहब थैंक यू सो मच आपके लिए आज बहुत ही खास दिन है बहुत बहुत शुक्रिया सर वेलकम हैदर तो इसका नाम हैदर है ये आदमी तो वही है जो मजार के बाहर मिला था खैर अभी निकलो यहां से तुम हमेशा से इतनी इरिटेटिंग बातें करते हो आज कोई खास दिन है तुम मिले हो आज आज का दिन खास कैसे नहीं होगा तुम्हारे मुंह से गालियां भी कितनी मीठी लगती हैं। वैसे आपका बनाया हुआ जोड़ा हमारी बेटी को इतना पसंद आया कि वो तो फोटो खींचवाने से रुक ही नहीं रही है वैसे आपकी मिसेस कहाँ है सब कहते हैं कि उनकी प्रार्थनाओं के असर से हमारे शहर में डिवोर्स रेट कम है मिलना जरूर चाहूंगा उनसे वो क्या है ना चौटाला साहब क्यों उनके पास तो हमारे लिए वक्त नहीं रहता हमारी बेगम साहबा इन घर की चार दीवारों में इतनी मसरूफ रहती है कि उनके पास वक्त ही नहीं होता है मानो आप मिनिस्ट्रियों से भी ज्यादा बिजी हो तुम्हारे मिस्टर शोहर को अब ये भी पसंद नहीं है कि तुम बाहर वालों से बातचीत करो नहीं ऐसी ऐसी कोई बात नहीं है मुझे इस घर में किसी चीज की कोई पाबंदी नहीं है वो तो मुझे ही बाहर वालों से बात करना पसंद नहीं है दुआ तुम्हें ना पेशे से लॉयर होना चाहिए था चौबीस घंटे अपने मिस्टर शोहर की वकालत करने के लिए कम से कम तुम्हें फीस तो मिलती अब खैर मुझे अभी चलना चाहिए घर पर ना बहुत सारा काम है तो मैं अभी चल अरे नहीं ऐसे कैसे तुम्हें जाने दूं अक्सर लड़कियां मुझसे बोलती हैं जब वो मेरे साथ होती हैं वक्त कैसे निकल जाता है पता ही नहीं चलता का शौक है? तुम कहो तो मैं तुम्हारा जाऊं बचाऊ आंसर योर क्वेश्चन शौक है तो या बिल्ली पालो गलत क्यों पाल रहे हो सुनो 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 आज दुआ और हैदर की तारीफ में कुछ कहना चाहूंगी ये मोमबत्ती जिसके भी हाथ में दूंगी उसे हैदर और दुआ के बारे में कुछ कहकर उन्हें बधाइया देनी होगी मेरी प्यारी दुआ मेरे पोते हैदर के चेहरे पर अगर कोई मुस्कुराहट ला सकता है तो वो है दुआ खुदा करे तुझे उल्लास की उम्र लग जाए बोलिए दर्द देना तो आपकी पुरानी आदत है जो का दिल इतनी आसानी से कहीं और लग गया। इकतीस सालों में जो शख्स शादी के मायने नहीं समझ पाया, आज वही मेरी शादी की सालगिरह सेलिब्रेट करना चाहता है मेरे साहबजादे के बारे में सोच के मेरा सीना फक्र से चौड़ा हो जाता है कि अल्लाह ने मुझे हैदर जैसे बेटे से नवाजा है अगर इस घर की रीढ़ की हड्डी है तो दुआ इस खानदान का दिल है अल्लाह तुम दोनों की सारी आरजुए पूरी करे और तुम दोनों का ये रिश्ता ऐसे ही मजबूत बना रहे इस प्रेशर कुकर को लोग इतना प्यार कैसे कर सकते हैं ये मेरी समझ में नहीं आ रहा मेरी समझ में नहीं आ रहा है कि इन रही के साथ कसल का क्या लेना देना है और इस आदमी ने तो मजार के बाहर भी कसल को बचाया था ना ऐसा तो मुझे हैदर के साथ भी चुपता करना है लोग कहते हैं कि माँ के दूध का कर्ज कभी उतारा नहीं जा सकता लेकिन मेरे ने बहू की शक्ल में मुझे दुआ जैसी सहेली देकर जिंदगी भर के लिए मुझे अपना बना लिया है मेरी दुआ ने न सिर्फ इस घर की बागडोर संभाली है बल्कि मेरे मायूस आंखों को के ख्वाबों से भर दिया है खुदा तुम दोनों की जोड़ी को हमेशा सलामत रखे प्रेशर कुकर को फैमिली तो बहुत प्यारी नवाजी है अल्लाह भाई एक नंबर बहुत सोर से आई है कर आऊ क्या, हो क्या? रोक कर रख कर वरना तेरी यही रोक दूंगा जब तक गजल बाहर नहीं आती ना कोई यहाँ से नहीं लेगा अगर कोई है जो मुझसे भी ज्यादा परफेक्ट है है तो वो है मेरी प्यारी भाभी जो मेरी बेस्ट फ्रेंड है मेरे सीने में दफन जितने भी राज हैं उनका सीक्रेट लॉकर है अब भाभी इतनी तारीफ कर दिए तो मेरे लिए देवरानी की खोज जारी रखना ठीक है चलो आ जाओ कौन कायनात मैं हाँ तुम्हारा नंबर है भाभी आप आपके आने से मुझे बहुत हिम्मत मिली है सालगिरह की बहुत बहुत बधाई हो आपको और भाई आपको भी भाई लेकिन अगर वो बाहर आई नहीं तो तो करेगी अम्मा कब तक खैर मनाएगी और वो कौन सा इस घर की बहू है जो बाहर नहीं आएगी लेकिन एक बात तो है जितना इंतजार उसने मुझसे करवाया है ना उतना ही तड़पाऊंगा मैं उसे नहीं नहीं मैं मैं क्या बोलूं मुझे वैसे भी लोगों के बीच में बात करने की आदत नहीं है हैं फिर तेरी गिरगिट सी लंबी जुबान का फायदा क्या है तो चा झूठी लाइनें ही बोल दू? खुदा खैर हैदर तो राहत साहब और मेरा गुरूर है किस्मत वाले हैं हम जो दुआ जैसी बच्ची हमें बहू की शक्ल में मिली है शुक्रिया हैदर भाई से जो भी मांगो वो हमेशा उससे ज्यादा ही देते हैं वो जब दुबे गए थे ना मैंने उन्हें कहा था डीप क्रिमसन शेड के लिपस्टिक लैनर पर वो तो वीर ने पूरा केटी ले आया बस मैं बैठ जाओ तुम भाई की इतनी तारीफ करने की जरूरत नहीं है सर हमने आप दोनों की तारीफ तो बहुत सुन ली अब हम चाहते हैं आप अपने मुंह से दुआ भाभी की तारीफ करें अरे रवि मैं मैं क्या ही बोलूं ठीक है कोशिश करता हूं दुआ के बगैर मेरी जिंदगी मानो के अधूरी सी है मेरे अच्छे बुरे वक्त में मेरा साथ दिया दुआ ने मेरी पसंद नापसंद सब पता है इसे जब मेरा मूड खराब होता है ठीक होता है सब पता लग जाता है बिना बताए। दुआ से बेहतर हमराही की मैं उम्मीद रख नहीं सकता बस इतना ही भाई आज वो हो जाए जो पिछले तीन साल में कभी भी नहीं हुआ हमने आपको भाभी को आई लव यू बोलते हुए नहीं सुना होगा भी नहीं क्या तुम्हारे मिस्टर शौहर अभी अपने प्यार का इजहार भी करते हैं कि हमेशा बस तुम पर रौब छाड़ते रहते हैं? हर बात कहने वाली नहीं होती उनकी अनकहीं बातें भी मैं अच्छे से समझ जाती हूं लेकिन मेरी जान कहीं ऐसा ना हो कि उनकी अनकहीं बातें सुनकर तुम बस अपना मन ही बहला रही हो। होम्ब मेरी तरफ फटने के लिए क्यों चला आ रहा है मैंने हैदर को कोई तोहफा नहीं दिया क्योंकि जो खुद ही नायाब हो उसे जीवर से सजा के उसकी कीमत नहीं बढ़ाई जा सकती किरदार भले ही एक बेटे का हो एक भाई का या एक शोहर का हैदर ने अपनी जिम्मेदारी बखूबी निभाई है इसीलिए आज सबके सामने मैं आपको ये कहना चाहती हूँ कि सिर्फ आपका परिवार ही नहीं बल्कि मुझे भी आप पे बहुत फक्र है आज मेरी भाभी और तुम्हारी दोस्त ने तुम्हारी जान फिर से बचा ली मुसीबत का तो अंदाजा भी नहीं है गजल को बस एक बार मेरे हाथ लग जाए ना जिंदगी बदल कर रख दूंगा उसकी मैं खैर उम्मीद करती हूँ तुम तो अपने दिल में कोई गिला शिकवा नहीं लेके जा रही हो हमारे बारे में मेरी जान तुमसे कोई गिला कर भी कैसे सकता है तुम इतनी प्यारी हो लेकिन हाँ रही बात तुम्हारे मिस्टर शोहर की तो उन पर गिला मैं बिल्कुल वेस नहीं करूँगी अच्छा बाबा सॉरी अरे तुम्हारा दुपट्टा ये तो वापस देना भूल ही गई तुम्हें। अरे नहीं नहीं दुपट्टा महज औरत की इज्जत का लिबास नहीं उसके वजूद का हिस्सा होता है और मैं अपनी नई सहेली को अपने वजूद का थोड़ा सा हिस्सा देकर इस दोस्ती को पक्का करना चाहती हूँ वाह यार तुम्हारे घर में तो सब शायर हैं। लेकिन हाँ मैं अपने वजूद का हिस्सा विस्सा नहीं देने वाली मुझे मेरा दुपट्टा चाहिए बता दू पंद्रह सौ रुपए का है <laughs> हंसका रही हो अच्छा बाबा मैं तुम्हारा दुपट्टा लेकर आती हूँ तुम यही इंतजार करो भाई, भाई रही। ये वापिस अंदर क्यों जा रही है कोई बात नहीं इतना इंतजार कर लिया है तो कुछ देर और सही है पक्का यह गजली है ना देख ले भाई वही दुपट्टा है आप हैं, लेकिन इसका ये मतलब तो नहीं ना स, सौरी, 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 सौरी। एक सेकेंड तुम्हें किसने कहा था पीछे से से चोरों की तरह आने के लिए लेकिन अच्छा ही हुआ पता तो चल गया कि कैसे उनको पहाड़ के नीचे लाया जाता है जी मैं तो आपको कंपनी देने के लिए आ रहा था अब सरफुर्स बहन, तुम अपनी हरकतों से बाज नहीं आते हो ना। पूरा चाहिए तो पूरा तो ही मिल जाएगा। ये कहाँ चली गई? अभी तो यही थी। कहीं बाहर तो नहीं चली गई। कड़ी लेकर आ इस बार वो बचनी नहीं चाहिए। ठीक है। जल्दी। भाई भाई वो कुछ लोग भाभी को जीप में डाल करके ले गए क्या भाई मैं पीछे गया लेकिन निकल गए थे वो लो। लोग कौन है ये ये तो गजल नहीं है सकते हैं रूहान जिसकी दुआ के साथ कोई दुश्मनी हो दुश्मनी दुआ से नहीं मुझसे है दुआ को उठा ले गया उसका नाम मुझे क्योंकि दुआ ने मुझे अपनी उड़नी पहनने के लिए दी थी शायद उन्हें लगा होगा कि दुणा कौन है तू? मैंने पूछा कौन है तू तो? है अगर दुआ पे खरोच भी आई तो तुम्हारी जिंदगी से मैं उजा चिलूंगा समझी तो? जैसी सड़क छाप लड़कियों का उठना बैठना हो सकता है ऐसे गुंडे मामालियों के साथ लेकिन हम जैसे इज्जतदार लोग अपनी घर की औरतों को महफूज रखते हैं बुरी नजर से समझी है तो हैदर इस वक्त कड़वे लफ्जों से कुछ हासिल नहीं होगा इस वक्त तो हमें सिर्फ दुआ को घर वापस लाने के बारे में सोचना चाहिए हाँ मैं लेकिन जब भी इस नामुराद लड़की का चेहरा मेरे सामने आता है बस यही सोचता हूँ कि इसे हमारे घर में दाखिल नहीं करना चाहिए था माफ कीजिएगा कोई घरेलू मसला हो गया है जिसकी वजह से दावत को यहीं खत्म करना होगा माफ कीजिएगा अंकल प्लीज। गजल को पनाह देने के लिए तू तेरा शोहर और तेरा पूरा खानदान एक बार का दुश्मन है जब तेरा शोहर तुझे ढूंढता हुआ यहाँ आएगा ना तो उसे उसके पुराने हिसाब भी चुकाने होंगे अब ना तू बचेगी ना तेरे घर वाले <laughs> किस हालत में होगी तो